असलम फ्रेंड्स कैसे हैं आप सब मैं हूं आपका हुस्मानी खान और वायरल वीड्स की तरफ से आप तमाम को खुश आमदीद कहता हूं फ्रेंड्स आज एक नई वीडियो के साथ आपके पेश खदमत हाजिर हूं और आज हम यूनिवर्सिटी ऑफ रावला कोट पूछ रावला कोट में जो जॉब्स आई हैं उसके बारे में बात करेंगे और उससे पहले मैं आप लोगों से एक छोटी सी रिक्वेस्ट करूँगा कि मेरे चैनल को लाइक करें सब्सक्राइब करें और वीडियो को शेयर कर दिया करें ताकि हर उस बंदे तक ये पहुँच सके जो अभी ज़रूरतमंद है। चलें वीडियो स्टार्ट करते हैं आज आज की जो जॉब्स हैं इसके हवाले से हम बात करेंगे यूनिवर्सिटी ऑफ पुछ ट्रावला कोर्ट ने जॉब्स अनाउंस है। की हैं और इसमें प्रोफेसर लेक्चरर्स और असिस्टेंट प्रोफेसर की जॉब्स हैं और इसमें मेल और फीमेल दोनों की पोस्ट हैं उसमें मेल और फीमेल दोनों अप्लाई कर सकते हैं और इसमें पहली जो जॉब है वो एसोसिएट अस, प्रोफेसर की है और ये बी पी ट्वेंटी में है इसकी पोस्ट जो है वैकेंसीज पाँच हैं और इसके लिए आ, डिटेल इसमें आपको नीचे नज़र आ रही होगी इसमें ये डिटेल नजर आ रही है आपको पीएचडी इन्होंने एजुकेशन इसकी मांगी है और एज पैंतीस से चालीस इसके अलावा अगर हम नीचे आए तो दूसरी वैकेंसी जो है वो असिस्टेंट प्रोफेसर की है जो कि बी पी में है और इसकी जो है चार वैकेंसीज खाली हैं इसके अलावा तीसरी वैकेंसी की हम बात करें तो वो असिस्टेंट प्रोफेसर की है और इसकी वैकेंसीज जो हैं वो चार हैं इसके अलावा इसके बाद अगर हम चौथी वैकेंसी की बात करें तो वो लेक्चरर की है और इसकी ग्यारह पोस्ट हैं और बी पी है इसके अलावा एडमिनिस्ट्रेटिव पब्लिक स्पोर्ट्स स्टाफ और इसमें अगर हम देखें तो असटेंट ट्रेक्टेड स्पोर्ट्स फ़ीमेल फीमेल के लिए स्पोर्ट्स में एज असिस्टेंट डायरेक्टर की वैकेंसी खाली है जो कि बी पी सेवनटीन में है और ये एक वैकेंसी है इसके अलावा टेक्नीशियन आई है जो बी पी एस अलेवन में है इसका इसकी वैकेंसी एक है इसके बाद लैब असिस्टेंट की है और बी पी एस सेवन में है और इसकी दो वैकेंसी खाली है इसके बाद लैब अटेंडेंट है बी पी एस टू में इसकी दो वैकेंसी हैं उसके बाद बेलदार है बी पी वन में और इसकी एक वैकेंसी है और सैनिटरी वर्कर्स यानी स्वीपर्स हैं बी पी वन में इसकी तीन वैकेंसीज हैं इसके अलावा बताता चलूँ कि इसकी जो अप्लाई प्रोसीजर है उसके लिए आपको यूनिवर्सिटी ऑफ रावला कोट पुछ रावला से उनकी जो मेन वेबसाइट है उसके ऊपर जाके आपको दरखास्त फॉर्म डाउनलोड करना पड़ेगा उसके बाद आपको एक बैंक ड्राफ्ट बनाना पड़ेगा बैंक चलाना आपको जमा कराने का कराना पड़ेगा आ, वो भी इसके अंदर मेंशन है उसके बाद ही आप ये जो नीचे रजिस्ट्रार का एड्रेस दिया हुआ है इस एड्रेस के ऊपर आप इसको पोस्ट कर सकते हैं उम्मीद करता हूँ फ्रेंड्स आपको वीडियो अच्छी लगी होगी अगर वीडियो आपको अच्छी लगी है तो प्लीज़ लाइक ज़रूर कर दीजिएगा और उम्मीद करता हूँ आपको वीडियो अच्छी लगी होगी नेक्स्ट वीडियो तक इजाज़त दीजिए अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा अल्लाह हाफिज़